दोस्तों उस लड़की की मछली पकड़ने का तरीका देखकर आप यही बोलोगे, क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। सबसे पहले ये बंदा एक बील के पास जाता है, उसके बाद ये बंदा एक अंडे और माटी को मिलाकर एक लड्डू बना लेता है। फिर ये लड़का अपने पास रखे हुए जंजीर में लड्डू को फंसाकर बील के अंदर डाल देता है। कुछ देर तक ये बंदा जंजीर को इधर से उधर कर रहा होता है, तभी इसके जंजीर में ऐसा चीज फंसा जो देखकर ये हैरान हो गया। ऐसा क्या चीज फंसा होगा इसका जंजीर में, इसको देखने से पहले आप बॉय हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, और अगर गर्ल वीडियो देख रहे तो हैशटैग गर्ल जरूर कमेंट में लिख देना। फाइनली दोस्तों जब ये लड़का जंजीर को बील से बाहर निकालता है तो उसमें बड़ी सी मछली फंसी हुई रहती है, जो देखकर ये हैरान हो जाता है।